नमस्कार मित्रों, वंदे मातरम, जय सिया राम, जय गौ माता की। आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। हम यहाँ जो कोई भी जानकारी आप लोगों के साथ साझा करते हैं वो सभी जो है पहले प्रयोग करते हैं। प्रयोग करने के बाद हमें उसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, तो आप लोगों के साथ हम उस जानकारी को साझा करते हैं। हमारा जो आज का नुस्खा है वो जुड़ा हुआ है सर्दी जुखाम से, कफ के रोगों से, खांसी के साथ। यदि आपको खांसी हो जाए या जुखाम हो जाए तो इसके लिए मैं आज आपको 2 प्रयोग बताऊंगा। इनमें से कोई भी एक प्रयोग आप घर पे करें, आपको जो है 100% लाभ मिलेगा। निमोनिया में भी इसका बहुत अच्छा लाभ है। बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़बरदस्त टॉनिक है ये। वैसे हर व्यक्ति इसको जो है प्रयोग कर सकता है। आप अदरक ले लो, 1 चम्मच अदरक का रस और 2 चम्मच उसके अंदर शहद मिला दो। बच्चा है उसको आधी चम्मच चटवा दो, बड़ा है तो 1 चम्मच ले ले। दिन में 3 बार। ये प्रयोग जो है खांसी के लिए, जुखाम के लिए, बलगम बनती हो, इन सभी रोगों के लिए बहुत ही कारगर उपाय है। और जो दूसरा उपाय है वो ये है कि लहसुन जो होता है, लहसुन को कूट कर उसका रस निकाल के बराबर मात्रा में शहद में मिला के, यानी 1 चम्मच लहसुन और 1 चम्मच शहद का रस, दोनों को मिलाकर बच्चे को 1 चम्मच और बड़े आदमी को 2 चम्मच खाना खाने के 15 मिनट बाद दे दो। एक बात का ध्यान रखो, दोनों ही प्रयोगों में लगभग जो है, ज़्यादा नहीं कहूँगा मैं, 20 मिनट तक, कम से कम 20 मिनट किसी भी प्रकार का कोई भी तरल पदार्थ यूज ना करें। ऐसी ही जानकारी आपको आगे भी दे, उसके लिए जो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, वंदे मातरम, जय सिया राम, जय गौ माता की।